गुड इवनिंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. नाउ सम ऑफ द सब्सक्राइबर्स आर अनड्यूली वरिड अबाउट ए न्यूज आइटम दैट इज इन सर्कुलेशन वेयर इन आवर ऑनरेबल मिनिस्टर हैज सेड दैट सीईटी ऑनलाइन एग्जाम्स विल स्टार्ट फ्रॉम सेकेंड हाफ ऑफ 2021. Now, what is the meaning of that? What is the implication of that? Let's understand. In the earlier statement, the Honorable Minister said that NRA will start functioning from September 2021. Now he says online exams may start from second half of 21. Second half means July 21 to December 21. Say exams starts from November 2021. Now, Railway is having 1 crore applicant, and to conduct their phase 1, they are needing 6 months. In NRA CET examination, it is expected that 5 crore candidates may have to apply in the first examination to get these scores. You can assume how much time it will require to complete first phase of CET if it starts from December 2021. That means if exam starts from 2021 December or November 2021, it may be completed by July, August 2022. So scores may be available in the August 2022 or onwards. So it is very, very clear from the timeline given by Honorable Minister that 2021 selections has to happen as per present pattern. So there is no ambiguity in the news or the information which I shared with you in the morning. It is very, very prudent to assume that 2021 banking and insurance examination will happen as per present pattern. Only in 2022, around November and December, you can expect rollout of CET. Rollout means exams may begin, but when they will end, they may end in June, July 2022, because the number of candidates are so large, it requires a massive infrastructure to take this examination. And in the first examination, everybody will appear. In subsequent exams, the number of candidates will be less, and it will be easier for them to conduct the examination. So no organization will wait for recruitment for CET to come into place. So they will use the existing infrastructure, conduct examination for 2021 and 2022 onwards, if everything goes all right, may see the light for CET. As per my prudence or my experience of life, it is almost certain that 2021 examination will be as per present pattern, and it is very safe if you prepare as per present pattern. Rest we will come to know as time will move forward. Because planning certain things and successfully implementing those things is only tested by the test of time. Merely by gossip or merely by having tension unnecessary will not help you. The statement of Honorable Minister is clear that they will roll out the process. He is not saying that 2021 examination will not happen as per present pattern. It is only a wrong notion developed by some candidates, and they are unnecessarily going into panic mode. So you can take it safely that 2021 exams has to happen
on the present pattern, because if rollout happens in the second half of 21, that means the exams will start around November, December. Unless that is completed, unless people have scores, how they will apply for the job? The scores may not be available before July, August 2022, even if exam starts in November. This is not single exam that a pre is being conducted by IBPS where only 10 lakh candidates are appearing. This is CET, means everybody will appear. Because unless he has a score of CET, he is not eligible to participate in bank jobs or SSC or RRB railway board examination. So if he has to be eligible for that, he has to secure a CET scorecard, and for that the large number of candidates will apply. And once large number of candidates will apply, you require infrastructure to take exam of these people. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. आज अब एक खबर आई कि ऑनरेबल मिनिस्टर ने ये कहा है कि CET के ऑनलाइन एग्जामिनेशन रोल आउट हो जाएगी सेकेंड हाफ ऑफ 2021 में. इसको लेके काफी लोगों में पैनिक आ गया. देखो ये जो न्यूज है और जो पहले न्यूज आई हुई है कि सितंबर 2021 के बाद शेप लेगा NRA, दोनों एक ही लाइन पे है. इसका अर्थ ये है कि जुलाई 2021 से दिसंबर 2021 के बीच एग्जाम स्टार्ट होंगे. ये एग्जाम नवंबर 21 में स्टार्ट हो सकते हैं, दिसंबर 21 में स्टार्ट हो सकते हैं, मगर खत्म कब होंगे? जुलाई अगस्त 2022 में. क्योंकि जो पहला एग्जाम होगा सीईटी का, उसमें उम्मीद है कि 5 करोड़ कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे. अभी रेलवे में 1 करोड़ कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं. उसके लिए रेलवे को फेज वन एग्जाम पूरा करने में 6 महीने का वक्त लग रहा है. तो अगर किसी एग्जाम के लिए 5 करोड़ लोग इनरोल करेंगे, उसका एग्जाम कंप्लीट करने में कितने महीने लगेंगे ये आप सोचिए. तो अगर नवंबर से स्टार्ट होते हैं ये एग्जाम, तो जुलाई अगस्त 2022 से पहले एग्जाम ही खत्म नहीं होगा. फिर रिजल्ट आएगा, फिर स्कोर कार्ड मिलेगा, फिर वो लोग अप्लाई करेंगे जॉब के लिए. दैट मीन्स अगर सीईटी का एग्जाम नवंबर 21 से शुरू भी हो जाता है तो वो 2022 या 2023 की सिलेक्शन में काम आ सकता है, 2021 की सिलेक्शन में काम नहीं आ सकता. तो जो एग्जाम 2021 की सिलेक्शन के लिए होने हैं IBPS के, SSC के, वो प्रेजेंट पैटर्न से ही करवाने पड़ेंगे. अपॉइंटमेंट्स वेट नहीं कर सकती, रिक्रूटमेंट वेट नहीं कर सकती. सिस्टम्स बनेंगे, सिस्टम को बनने के लिए टाइम चाहिए, और फिर जैसे जैसे वो बनेंगे वो आने वाले सालों के लिए लागू होंगे. तो अननेसेसरी पैनिक से बाहर आ जाइए. मेरा अपना मानना, मेरी अपनी प्रूडेंस ये कहता है कि 2021 का एग्जाम प्रेजेंट पैटर्न से ही होगा, और कहीं भी विरोधाभास नहीं है इसके अंदर. जो ऑनरेबल मिनिस्टर ने कहा है वो जो उन्होंने पहले कहा था सितंबर 21 से शुरू होगा और सेकेंड हाफ में एग्जाम ऑनलाइन शुरू हो जाएंगे, वो एक ही बात है. शुरू होने की बात कही है, पर कब कंक्लूड होंगे ये बात नहीं आ रही है, क्योंकि ये अभी कोई एस्टिमेट ही नहीं कर सकता. अगर 4-5 करोड़ कैंडिडेट अप्लाई कर देते हैं तो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए ना. अगर आपका पहला स्कोर कार्ड ही अगस्त 2022 में मिला या जून 2022 में मिला, तो नेचुरल है वो 2022 की सिलेक्शन में ही काम आएगा ना, 21 की सिलेक्शन में कैसे काम आएगा. कोई ये बैंक का एग्जाम नहीं है कि सिर्फ 6 लाख 7 लाख कैंडिडेट है, प्री लिया आपने 1 महीने में निपटा दिया या 2 हफ्तों में निपटा दिया. यहां हर एलिजिबल कैंडिडेट जिसको SSC की नौकरी चाहिए, रेलवे की नौकरी चाहिए, बैंकिंग की नौकरी चाहिए, उसको ये स्कोर लेना है. उसको अब वो अप्लाई करेगा, इरिस्पेक्टिव ऑफ एज अप्लाई करेगा. अगर रेलवे में 1 करोड़ कैंडिडेट ने अप्लाई किया तो ये लोग मान रहे हैं कि 4 से 5 करोड़ लोग अप्लाई करेंगे इस स्कोर को लेने के लिए. उनका एग्जाम कराने के लिए कई महीने चाहिए. रोज भी एग्जाम होगा तो भी कई महीने चाहिए. अभी आप देखो ना, रेलवे ने क्या किया, अभी जो दिसंबर जनवरी में एग्जाम हो रहा है इसमें सिर्फ 25% लोगों का अभी एग्जाम हो रहा है, फिर गैप के बाद फिर 25% का होगा, फिर गैप के बाद फिर 25% का होगा. लगभग 6 महीने उन्होंने एस्टिमेट किया कि वो जून तक फेज 1 कंप्लीट कर पाएंगे.
तो इसलिए मेरा मानना यह है कि 2021 की जो रिक्रूटमेंट है वो रोकी थोड़ा जाएगी, ऑलरेडी इतनी अनएम्प्लॉयमेंट है, इसको रोका नहीं जाएगा, इसको प्रेजेंट सिस्टम से होने दिया जाएगा और साइड बाय साइड सीईटी को रोल आउट कर दिया जाएगा। और जैसे ही सीईटी के स्कोर अवेलेबल हो जाएंगे उसके बाद सीईटी से एग्जाम होने शुरू हो जाएंगे। पर सीईटी को रोल आउट करना, उसके स्कोर मिलना से कोई ताल्लुक नहीं है कि इस बार आईबीपीएस के एग्जाम कौन से पैटर्न से होंगे या एसएससी के एग्जाम कौन से पैटर्न से होंगे। बिल्कुल क्लियर है ये पुराने पैटर्न से ही होंगे। वो एक नया कंसेप्ट है, रोल आउट होगा, जैसे स्टेबलाइज होगा स्विच ओवर हो जाएगा, पर रोल आउट होने के बाद स्टेबलाइज होने में 2022 जरूर आएगी। बाकी तो वक्त से बड़ा कोई टेस्ट नहीं है, अभी से परेशान होने का फायदा नहीं है। 2021 भी आएगा, आपके सामने आएगा और आपको भी पता लगेगा 2021 में कब लागू हुआ ये। मैंने अपने एक्सपीरियंस और प्रूडेंस से आपको बता दिया 2021 के एग्जाम आपके प्रेजेंट पैटर्न से होंगे, आप पीसफुली इस पैटर्न से तैयारी करिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।